Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope everybody is doing really, really well. So today I'm here with another video related to IELTS speaking. But today's video is more general. I mean, it's all about generally how should you deal with speaking in your IELTS exam. और क्या आपको करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए इन द ओवरऑल एग्जाम नॉट जस्ट पार्ट वन पार्ट टू और पार्ट थ्री बट इन जनरल सो या लेट्स गेट इनटू द वीडियो नाउ द फर्स्ट थिंग इज यू नो अ लॉट ऑफ माई स्टूडेंट्स कम टू मी एंड से एग्जाम के बाद की मैम एग्जामिनर ने तो बहुत बारी वाई पूछा हर क्वेश्चन पे वाई पूछा सो आई ऑलवेज टेल देम कि यू नो टू अवॉइड वाई आपको खुद से ही आंसर को इलैबोरेट करना है You know, if the examiner asks you a certain question, aapko, for example, somebody, the examiner asks you, what's the name of your hometown? And I say, I live in Jalandhar and that's my hometown. Sirf utna hi nahi bolna. You can say, you can elaborate, you can say, you know, my hometown is famous for sports goods. It's a very beautiful city and one of the smart cities of India. And also, you know, this city is known for hospitality. It's one of the main cities of Punjab, which is a state known for hospitality. So you can elaborate apne aap se why, taki examiner why puche nahi. Agar aap answer hi one word mein doge, one line mein doge, to obviously examiner will ask you why. Aur wo why isliye poochte hain, because obviously examiner wants to know ki aapki fluency kaisi hai. अगर आप वन वर्ड में आंसर दे दोगे या वन लाइन में द एग्जामिनर विल नॉट नो कि आपको यू नो व्हाट इज योर लेवल इन इंग्लिश सो वो अवॉइड करने के लिए आपको खुद से ही आंसर दे दोगे तो बेटर है नहीं तो एग्जामिनर विल आस्क यू व्हाई बिकॉज ही वांट्स टू नो योर लेवल इन इंग्लिश लैंग्वेज ओके सो यू विल एक्सपैंड योर आंसर्स टू अवॉइड व्हाई नेवर यू नो गिव वन वर्ड आंसर्स ऑब्वियसली स्पीक नेचुरली एंड कामली डोंट वरी कि आपका एक्सेंट क्या है या आपकी यू नो हाउ डू यू स्पीक अगर आपकी ये ऑब्वियसली नेटिव लैंग्वेज नहीं है या आपकी मदर टंग नहीं है तो ये टफ होगा आपके लिए उस लैंग्वेज में बोलना हो सकता है सो इट्स ओके जो भी आपका एक्सेंट है बट स्टे नेचुरल एंड बहुत ही कामली आपको स्लोली आंसर्स देने ताकि एग्जामिनर तक आपका पॉइंट पहुँचे और वो समझ सके And the third one. So, you know, while practicing at home, never cram a cue card. I know बहुत सारी students की habit होती है कि you know they have a certain list of cue cards. वो करते क्या है You know, they will write a cue card topic और उसको उसका you know net से उठाकर they'll write a proper essay or whatever like answer लिख लेते हैं and then उसको cram करके बोलने की कोशिश करते हैं Now. Now, the major disadvantage of cramming a particular cue card is वॉट इफ आप एग्जाम में भूल जाओ है ना एंड उसमें आप नेचुरल नहीं लगते वो लगता है कि आपने क्रैम करा हुआ है एंड एग्जाम में विल गेट टू नो कि आपने क्रैम करा है एंड द नेक्स्ट थिंग इज गॉड फॉरबिड ऐसा क्यू कार्ड आ जाए जिसके बारे में आपको ज्यादा नॉलेज नहीं है ज्यादा कॉन्टेंट नहीं है देन यू विल गेट स्टक राइट सो कभी क्यू कार्ड प्रिपेयर नहीं करना आप क्यू कार्ड जब यू नो घर पे भी प्रिपेयर करते हो या एनी रैंडम टॉपिक आप प्रिपेयर करो जस्ट टेक वन मिनट ओनली टू प्रिपेयर जैसे एग्जाम में होता है And then answer it, like yourself maybe, or to your friend, or to your, you know, anyone. जिसके भी सामने आप speaking दे रहे हैं. Then the next one is prepare a few topics and its vocabulary. For example, आपको पता है कि कोई topic आ सकता है technologies related, you know. For example, there's any topic related to technology that describe a time when you used your cell phone for the first time, or describe a time when you were not allowed to use your cell phone. Now it's about cell phone is also you know a part of technology तो अगर आपको कुछ general lines you know prepare करनी है या cell phone के बारे में prepare करना है या situations के बारे में so अगर आपने एक topic रखा लिखा होगा and you know when I say a mind map का मतलब होता है एक particular topic से related जो भी vocabulary आपको आती है write it on a piece of paper ताकि उससे रिलेटेड कोई भी क्यू कार्ड आ जाए इट बिकम्स ईजियर टू थिंक ऑफ रेलिवेंट वर्ड्स जरूरी नहीं है कि वो सारे वर्ड्स आ जाएंगे उस टॉपिक में बट यू नो इट बिकम्स ईजियर फॉर यू कि हाँ मैं इसमें ये वर्ड्स लगा सकती हूँ या मैं इसमें ये वर्ड्स लगा सकती हूँ जस्ट दैट यू डोंट हैव टू यू नो थिंक कि भाई क्या वर्ड लगाना है मुझे सो ऑलवेज यू नो मे बी 5, 7, 10 मेन टॉपिक्स यू कैन राइट डाउन ऑन अ पीस ऑफ पेपर Create a mind map means words related to that like particular topic. I will help you how to you know create a mind map in one of the next videos that I shoot. So yeah, stay tuned for that. And then
you know, if there's a cue card and you can create any story by putting yourself in that incident. For example, कोई ऐसा topic आता है जो आपके साथ कभी हुआ ही नहीं, right? For example, describe a time you lost your way, आप अपना रास्ता खो गए, आप क्या पता कभी अकेले आपके साथ ऐसा हुआ ही नहीं. इसका मतलब ये नहीं कि आप उस पर स्टोरी क्रिएट नहीं कर सकते. इट्स अ वेरी जनरल थिंग है ना, कोई भी अपना रास्ता खो सकता है. सो यू हैव टू ट्राई टू पुट योर सेल्फ इन दैट इंसिडेंट कि अगर मैं उसमें होती या आपको कोई जानता हो किसके साथ हुआ है, आपकी फ्रेंड साथ हुआ है, पेरेंट्स साथ हुआ है, सिबलिंग साथ हुआ है, किसी के साथ भी हुआ है, बस वो स्टोरी को आपने अपने आप पे लेके आना है. सो इट्स ओके इवन इफ आपके साथ नहीं हुआ, इट्स आई मीन द टॉपिक्स आर वेरी ईजी. सो यू जस्ट हैव टू क्रिएट अ स्टोरी अपने आप पे by putting yourself in those shoes. अगर आपके साथ ऐसा हुआ तो क्या होता. एंड डू नॉट टेक पॉजेज. फॉर एग्जाम्पल आप एक क्यू कार्ड बोल रहे हो या मेजरली तो क्यू कार्ड में पॉजेज आते हैं, पॉजेज नहीं लेने. डोंट गेट लाइक डोंट स्टॉप. अगर आप कहीं पर अड़ गए हो, ट्राई टू रीफ्रेज वट एवर यू सेड. आपने एक लाइन बोली, उसी को डिफरेंट वे में बोल दो, चाहे ऑब्वियसली मीनिंग सेम होगा, बट स्पीक इट इन लाइक इन अ डिफरेंट वे सो दैट यू डोंट स्टॉप. एंड ऑल्सो मे बी उससे क्या होगा, एग्जामिनर विल गेट टू नो दैट यू नो कि डिफरेंट वेज में एक लैंग्वेज को कैसे बोलते हैं और डिफरेंट वेज में उस लैंग्वेज को इसका मतलब आप समझ भी पाओगे. सो इट विल यू नो गिव यू मोर बैंड ऑल्सो. एंड देन ऑब्वियसली आई ऑलवेज टेल माई स्टूडेंट्स, इट्स नॉट अ जीके एग्जाम, इट्स नॉट अ जनरल नॉलेज एग्जाम. आपको यू नो कोई आपका जनरल नॉलेज नहीं टेस्ट कर रहा, इट इज अ लैंग्वेज टेस्ट, इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट. आपको फोकस करना है अपनी लैंग्वेज फ्लुएंसी पे, दैट हाउ वेल डू यू स्पीक इन दैट पर्टिकुलर लैंग्वेज, एंड नॉट कि कौन सी चीज़ कहाँ पे. कोई आपको जनरल नॉलेज डिटेल्स नहीं एक्सपेक्ट करा आपसे. सो जस्ट बी काम एंड यू नो फोकस ऑन द लैंग्वेज फ्लुएंसी एंड योर कम्युनिकेशन. एंड देन इफ क्यूकॉन डज नॉट अलाउ यू टू हैव इनफ कॉन्टेंट, देन यू हैव टू गिव एन एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल टॉपिक आता है डिस्क्राइब अ फेमस सिंगर. आप कोई भी फेमस सिंगर को यू नो रखते हैं एंड यू इलाबोरेट ऑन दैट सिंगर. यू हैव टू फोकस ऑन द फैक्ट दैट फेमस सिंगर. अब आपने फेमस सिंगर के बारे में बोला, आपने बोल दिया कि भाई उसकी यू नो मे बी रफली आप एज बताते हो, कौन से गाने गाए हैं, कौन सी इंडस्ट्री से ही बता दिया. अब उसको दो मिनट नहीं बोल पा रहे, इन दैट केस यू नो उस क्यू कार्ड का, जैसे एग्जाम्पल फेमस सिंगर है, एक पर्सनल स्टोरी क्रिएट कर लो. अगर हुई है तो बता दो, नहीं तो क्रिएट कर लो. फॉर एग्जाम्पल आप कभी उस सिंगर के लाइव कॉन्सर्ट में गए थे, नहीं भी गए थे, क्रिएट अ स्टोरी. यू नो आई वेंट टू अ लाइव कॉन्सर्ट, मैं उनको पर्सनली मिली, मैंने ऑटोग्राफ लिया, बहुत डाउन टू अर्थ है. उससे स्टोरी जो है थोड़ी स्ट्रेच हो जाती है एंड यू विल बी एबल टू स्पीक फॉर टू मिनट्स. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आई कुड नॉट राइट हियर, रिकॉर्ड योर सेल्फ व्हेन यू आर प्रैक्टिसिंग एट होम. टाइमर लगाओ, अगर क्यू कार्ड है टाइमर लगाओ टू मिनट्स का. यू नो अपने टॉपिक आपने अपने आप को पता ही है, रिकॉर्ड इट, लिसन टू इट. कोई मिस्टेक है उसको लिखो एंड रिपीट करो जब तक वो मिस्टेक्स निकल नहीं जाती. यू नो इट विल हेल्प यू अ लॉट इन एसिंग योर आईएलटीएस स्पीकिंग एग्जाम. सो आई होप इट हेल्प्स, एंड इन केस यू हैव एनी डाउट्स यू कैन लीव अ कॉमेंट इन द कॉमेंट बॉक्स बिलो. थैंक यू.